हेलो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये आज मैं आपको एक सेट दिखा रहा हूँ जो कि 3055 का है। इसको हमने रिपेयर किया है। इसमें प्रॉब्लम क्या थी फ्रेंड्स, मैं बताया था आपको। जब हम इसको फुल वॉल्यूम खोलते हैं तो स्पीकर में कुछ भी हरकत नहीं होती थी। ओके, तो ये आपका वॉल्यूम कटा हुआ था जिसमें कि इन्होंने कहीं बनवाया था, तो इसमें 100 के लगा रखा था फ्रेंड्स, जिसमें कि हमने अब इसको 47 के में डाला है। 20-47 के लगाया है और इसकी वॉल्यूम में 47 के लगा दिया और बेस और ट्रबल में 100 के लगाया है फ्रेंड। तो इसकी अच्छी आवाज़ हो गई है। और दूसरा, इसको थोड़ा सा चेंज किया है। 2225 इसके अंदर कैपेसिटर थे, तो हमने 4725 लगा दिए हैं इसके अंदर। ओके फ्रेंड्स, वैसे मैं 4750 लगाता हूँ, लेकिन 4725 लगाए हैं। वो जो भी थे वो लगा दिए मैंने।